इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम है, चाहे किसी भी तरीके से हो, चाहे आप वीडियो वगैरह देख रहे हो, साउंड कम आती है, या जो है आप फ़ोन कर रहे हैं किसी से फिर भी साउंड कम आता है, या जो है आता ही नहीं है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसी का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ओके, देखिए गाइस, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है या बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो जो है मैं आपको 3 या 4 सेटिंग बताने वाला हूँ। अगर आप इन तीनों चारों सेटिंग को कर लेते हैं तो 100% जो है आपका ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा और आवाज़ भी आना शुरू हो जाएगा। तो चलिए बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक। तो गाइस देखिए, सबसे पहले आपको सिंपली क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पे देखिए, सेटिंग को मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद में आपको नीचे आना है, और नीचे आने के बाद में जो है ना, सबसे पहले आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद में गाइस ये देखिए, अगर ये सब यहाँ जीरो में रहता है ना, तो आपको सिंपली क्या करना है, इसको इस तरह से बड़ा कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से बड़ा कर लेंगे, इसको भी रिंगटोन को बड़ा कर लेंगे। ये देखिए, देखिए ऐसे मैं बैक आ गया, फिर से मैं जाता हूँ क्योंकि वो रिंगटोन बज रहा था। ये देखिए, तो मेरा कहने का मतलब ये है, ये सब को जो है ना आपको इनेबल कर देना है, यानी कि इसको पूरा पूरा कर देना है। ठीक है, देखिए अगर ये सब आपका पूरा है लेकिन फिर भी अगर आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आपको सिंपली क्या करना है, इसे बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद में आपको सिंपली क्या करना है, आप जब अपने मोबाइल को बंद करते हैं ना इस तरह से, तो इसी तरह से आपको करना है। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखिए, तो आपको जो इस तरह से बटन दबा देना है, और यहाँ पे देखिए आपको बंद नहीं करना है, बल्कि देखिए आपको ऊपर एक मिलेगा रिस्टार्ट का और नीचे मिलेगा ये पावर ऑफ का। तो आपको सिंपली क्या करना है, इसको ऊपर इस तरह से धकेल देना है। ठीक है, रिस्टार्ट पे कि इस तरह से करके जो छोड़ देना है, तो क्या होगा, मोबाइल अपने आप जो है बंद होकर अपने आप खुल जाएगा। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इससे क्या होगा कि रीस्टार्ट होगा आपका मोबाइल, तो जो भी प्रॉब्लम वगैरह होगा वो अपने आप ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, और 100% हो जाएगा यार, रिस्टार्ट करने से सब कुछ सही हो जाता है मोबाइल में, जो भी सेटिंग वगैरह इधर उधर गड़बड़ा जाता है तो। लेकिन अगर फिर भी नहीं होता है, मैं तो बोल रहा हूँ हो जाएगा, लेकिन अगर फिर भी नहीं हो रहा है, तो आपको सिंपली क्या करना है, अपने मोबाइल को जो है ना, यानी कि सेटिंग में चले आना है, और आने के बाद में आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बैकअप एंड रिसेट, यानी कि आपको जो है ना अपने मोबाइल में रिसेट मार लेना है। रिसेट मारने से पहले आपके पास जो भी इंपॉर्टेंट फ़ोटो नंबर वीडियो है वो सबको आप जो है एक जगह महफूज कर लेंगे। रिसेट मारने के बाद में क्या होगा कि आपका मोबाइल बिल्कुल न्यू कंडीशन बन जाएगा, जिस तरह से न्यू लेके आते हैं उसी तरह से बन जाएगा। जो भी सेटिंग वगैरह गड़बड़ाया था सब कुछ ऑटोमेटिक सही हो जाएगा।